जंगल का राजा शेर होता है, सब्जियों का राजा बैंगन होता है, तो फिर फलों का राजा कौन होता है छोटी? स्ट्रॉबेरी। तुम बताओ अंश। मैंगो। बस यही फर्क है सरकारी और प्राइवेट में। मैं कब से बोल रही हूँ दादाजी को छोटी का एडमिशन भी प्राइवेट में करा दो, पर दादाजी भी क्या करें, प्राइवेट की एक महीने की फीस इतनी होती है कि पूरे महीने का खर्चा चल जाता है। पर प्राइवेट में डिसिप्लिन के साथ साथ पढ़ाई भी अच्छी आ जाती है। पहले का जमाना सही था यार, दादाजी की प्राइवेट स्कूल की तो बस एक महीने की 5 रुपए फीस जाती थी। वैसे आप एक महीने की कितनी फीस देते हो कमेंट करो, और जो अपने हार्ड वर्किंग पेरेंट्स से बहुत प्यार करता है वो लाइक करेगा।